तो सर कोई अभी कोई प्रेस स्टेटमेंट जारी होगा क्या, क्या कहा जाएगा उसमें? जी, हम लोग आज ही फाइमा की तरफ से प्रेस रिलीज जारी करेंगे और उसमें हम इस बात को रेखांकित करेंगे कि ये जो पूरा सिस्टम है, जिस वजह से ये दिक्कतें आ रही हैं, उसको कैसे सुधारा जाए और सिर्फ डॉक्टर पे जो स्केपगोट बनाया जा रहा है, उनको तुरंत रिहा किया जाए। उन्होंने किसी कोई सिग्नल तोड़ता है तो उस पर फांसी की सज़ा नहीं होती है। उन्होंने कोई ऐसा कार्य नहीं किया है जो कि उनको जेल में बंद कर दिया जाए। उस तरह से तो फिर दवाई बेचने वाले से लेकर के माता पिता ने जो दवाई दिया है, उन सभी लोगों को जेल में बंद कर देना चाहिए। ये कहीं से भी सेंसिबल नहीं है। जहां पर गवर्नमेंट के लैब्स हैं, गवर्नमेंट को ओनर्स लेना होगा। जहां पे ऑफिशियल्स अदर इन्वॉल्व हैं, चाहे वो आईएएस ऑफिसर हो, बड़े बड़े अधिकारी हो, इन लोगों से हम डरने वाले नहीं हैं। ये चाह रहे हैं कि एक डॉक्टर को बलि का बकरा बना करके हम आगे कर दें कि इन्होंने लिखा क्यों। अरे भाई, आपका एक सरकारी डॉक्टर है, आपने उसको अवेयर क्यों नहीं कराया? आपके क्या अस्पताल में चारों तरफ ये लिखा हुआ है, बैनर्स लगे हुए हैं कि ये दवाइयाँ की कॉम्बिनेशन नहीं देनी है? क्या आपके अस्पताल में ये क्लासेस हुई हैं इसको लेकर के? मेडिकल एजुकेशन की, कंटिन्यूड मेडिकल लर्निंग की क्या प्रोटोकॉल्स आपने मेंटेन करी? आप 2023 में ऐसे रोज 10,000 नोटिफिकेशन गवर्नमेंट निकालती है, क्या एक एक पढ़ता रहेगा? एटलीस्ट गवर्नमेंट की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ऑफिशियल्स की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनको उसमें खड़ा उतरना होगा